अभी बनाऊंगा किंगफिशर का एग्जॉस्ट। ये है मेरा बाइक, अभी लेकर आ गया। देखो एग्जॉस्ट देखो, ये वाला। चलो ये वाला एग्जॉस्ट लगाऊंगा, चेक करो गाइस। ये वाला का एग्जॉस्ट, ठीक है। अभी ये साउंड चेक करना, ठीक है। थोड़ा सा ये पकड़, अभी एग्जॉस्ट देखो। अभी यहाँ से स्टार्ट करूँगा, ठीक है। मैं ये देखो, चलो यहाँ पर देखो। चेक करो गाइस, कितना साउंड आ रहा है, चेक करो। चेक करो गाइस, इतना साउंड आ रहा है। थोड़ा सा ये साइड चेक करो। अभी ये लगाऊंगा, ठीक है। ये लगाऊंगा, ठीक है। देखो एक्सेलेरेटर दबा।